नमस्कार दोस्तों, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपका स्टडी इन हिंदी की यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपके लिए लाया हूं इतिहास से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि रेलवे, उत्तर प्रदेश पुलिस एंड एसएससी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, ये इसका पार्ट 8 है। इससे पहले मैंने पार्ट 7 तक वीडियो अपलोड कर रखा है, आप उन्हें हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो देखिए, इन सभी टॉपिक से ज़्यादा पूछे जाने वाले प्रश्नों को हम लगातार आपके लिए लाएंगे, जिसमें प्राचीन इतिहास के स्रोत, प्रागैतिहासिक काल, सिंधु सभ्यता, वैदिक सभ्यता, महाजनपदों का उदय, जैन, बौद्ध एवं अन्य धर्म, महाकाव्य सूत्रों एवं स्मृतियों का योग, मगध साम्राज्य, सिकंदर पर भारत का आक्रमण, मौर्य समाज, मरणोत्तर काल, सातवाहन शासन तथा पवन, भारत पर हिंदू आक्रमण, भारत पर यूनानी आक्रमण प्रभाव, कुषाण वंश, गुप्त वंश, हर्षवर्धन काल, अरबों को सिंधी विजय, प्रांतीय राज्य मगध एवं पूर्वी भारत, उत्तर और पश्चिमी भारत, दक्षिण भारत के राज्य, भारत में तुर्कों का आक्रमण। इन सभी टॉपिक से जो ज़्यादा पूछे जाते हैं प्रश्न, हम उनका लगातार वीडियो आपके लिए लाएंगे। तो यदि आप चाहते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको हेल्प मिले तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो देखने से पहले अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो पहले हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तथा आपको उससे हेल्प मिल सके। तो आई होप कि यह वीडियो आपको अच्छा लगे। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पर। हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ ओम जायसवाल और मैं अनअकैडमी में एक वेरीफाइड एजुकेटर भी हूं। तो आप अनअकैडमी का लर्निंग एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां से आप मुझे फॉलो करके मेरे द्वारा बनाए गए लगभग सभी कोर्सेज को देख सकते हैं, जिसमें कि आपको फिजिक्स, बायोलॉजी, इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी और एमसीक्यू जो कि इंडियन पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर है, सभी मिल जाएंगे, जो कि आपके आने वाले रेलवे और एसएससी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। सभी कोर्सेज आप देख सकते हैं आप अनअकैडमी पे मुझे फॉलो करके। इसका लिंक नीचे आपको मिल जाएगा। छठी शताब्दी ईसा पूर्व कौन सा काल कहलाता था? अब देखिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कौन सा काल कहलाता था? तो इसका ऑप्शन देख लीजिए। विवेचन, तर्क, बौद्धिक जागृति, राजनीतिक असंतोष, धार्मिक उत्तेजना। तो इसका जो राइट आंसर है वो नंबर 4, धार्मिक उत्तेजना। चलिए इससे जुड़ कुछ डिटेल आपको बता देते हैं। विश्व में ईसा पूर्व छठी शताब्दी को धार्मिक उत्थान युग माना जाता है। इसी शताब्दी में भारत में बौद्ध धर्म और जैन धर्म का उदय हुआ। इसी अवधि में हेराक्लिट्स ने यूनानी द्वीप के आयोनिया नामक स्थान पर उपदेश दिया। इसी शताब्दी में ज़ोरोस्टर ने ईरान में धार्मिक अंधविश्वास का विरोध किया और इसी समय काल में कन्फ्यूशियस ने चीन में आजीवन का नया मार्ग दिखाया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? अब देखिए, भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? तो इसका ऑप्शन देख लीजिए। गौतम, महावीर, चंद्रगुप्त, अशोक। इसका जो राइट आंसर है वह नंबर 2, महावीर स्वामी। जैन अभिलेखों के अनुसार 24वें और अंतिम तीर्थंकर वर्धमान महावीर ने 5वीं और 6वीं ईसा पूर्व जैन धर्म की स्थापना की। इस धर्म के नाम की उत्पत्ति जिनान विजेताओं से हुई है। जिनाज नामक उपाधि 24 महान गुरुओं तीर्थंकरों को प्रदान की गई थी, जो उनमें विश्वास को प्रदर्शित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया। देखिए, उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया। तो इसका ऑप्शन देख लीजिए। कौशल, मगध, चंपा, अवंती। तो इसका जो राइट आंसर है वो नंबर 2, मगध। प्राचीन काल में भारत में प्राय युद्धों हाथियों का प्रयोग किया जाता था। हालांकि मगध के शासकों ने सर्वप्रथम विनाश करने के लिए हथियार के रूप में हाथियों का बड़े पैमाने पर प्रयोग किया था। प्लूटार्क के अनुसार भारत में सिकंदर के आक्रमण के समय सिकंदर के सिपाहियों को आगे बढ़ने से रोकने के लिए नंद की सेना लगभग 6000 हाथियों को शामिल किया था। मेगास्थनीज के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य की सेना लगभग 9000 हाथियों को शामिल किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किसकी सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी पर तट पर मुकाबला किया? चंद्रगुप्त मौर्य के, एम्बी ने, घनानंद ने, पोरस ने। इसका जो राइट आंसर है वो नंबर 4, पोरस। हाइडेस्पीज युद्ध 326 ईसा पूर्व अलेक्जेंडर महान और पौरव राज्य के शासक पोरस के मध्य पंजाब के निकट भेरा में हाइडेस्पीज झेलम की नदी के किनारे पर लड़ा गया था। इस युद्ध में मकदूनिया की जीत हुई और पूरे पंजाब पर उसका कब्जा हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उस गणतंत्र का नाम बताइए जो 6ठी शताब्दी ईसा पूर्व जातियों का राज्य संघ था। गांधार, वज्जी, कौशल, अवंती। तो इसका जो राइट आंसर है वह नंबर 2, वज्जी। वज्जी या वृज्जी 6ठी शताब्दी ईसा पूर्व एक संत था। वज्जी के शासक 8 राजवंशों अटह कुल के संत थे, जिसमें वज्जी, लिच्छवी, ज्ञात्रिक और विदेह अधिक महत्वपूर्ण थे। यह 16 महाजनपदों में से एक था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन था?
देखिए निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा था? तो मौर्य, गुप्त, कुषाण, कण्व। इसका जो राइट आंसर है वह नंबर 1 मौर्य। प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? मौर्य। दिए गए विकल्प में सबसे प्राचीनतम राजवंश मौर्य थे, जिसकी स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने 323 ईस्वी में कौटिल्य चाणक्य की सहायता से मौर्य वंश की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी भी था? देखिए उसका नाम, वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी भी था? तो इसका ऑप्शन देख लीजिए। मौर्य राजा अशोक, मौर्य राजा चंद्रगुप्त मौर्य, गौतम बुद्ध, भगवान महावीर। तो इसका जो राइट आंसर है वो नंबर 1 मौर्य राजा अशोक। अशोक का नाम देखिए देवनाम प्रियदर्शी भी था, जिसे देवनाम प्रियदर्शी महाराजा अशोक कहा जाता था। देखिए मौर्य शासक अशोक 269 से 232 ईसा पूर्व का नाम देवनाम प्रियदर्शी भी था। उसके शासन का प्रथम काल एक समान चक्रवर्ती राजा के आदर्शों की तरह व्यतीत हुआ। इसी अवधि के दौरान वह चंडाशोक के रूप में विख्यात था। बाद में कलिंग युद्ध की विभीषिका ने चंडाशोक को धम्माशोक एवं देवताओं को प्रिय देवनाम प्रियदर्शी बना दिया। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अशोक ने तृतीय बौद्ध परिषद कहाँ बुलाई थी? अब देखिए अशोक ने तृतीय बौद्ध परिषद कहाँ बुलाई थी? इसका ऑप्शन देख लीजिए। पाटलिपुत्र, मगध, कलिंग, सारनाथ। तो इसका जो राइट आंसर है वह है नंबर 1 पाटलिपुत्र। अशोक ने तृतीय बौद्ध परिषद पाटलिपुत्र में बुलाई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया? अब देखिए अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया? तो इसका ऑप्शन देख लीजिए। तीसरी बौद्ध परिषद से, कलिंग युद्ध से, उसका बौद्ध धर्म को अपनाना, सिलोन को उसका मर्सिनरी भेजने से। तो इसका जो राइट आंसर है वो नंबर 2 कलिंग युद्ध से। अशोक की प्रशासनिक नीति भारी परिवर्तन कलिंग युद्ध के बाद आया। कलिंग युद्ध के बाद ही अशोक ने भेरी घोष की नीति त्याग कर धम्म घोष की नीति को अपनाया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर सारनाथ स्तंभ पर उत्कीर्ण नहीं है? देखिए इनमें से कौन जानवर सारनाथ के स्तंभ पर उत्कीर्ण नहीं है? इसका ऑप्शन देख लीजिए। कुकुंद वाला सांड, हिरण, हाथी, घोड़ा। तो इसका जो राइट आंसर है नंबर 2 हिरण। सारनाथ स्तंभ पर हिरण नहीं है। इस पर 4 पशु गज, अश्व, बैल, सिंह की आकृतियां उत्कीर्ण हैं, जिन्हें चलती हुई अवस्था में देखा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत था। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अब इसे ध्यान से देखिए कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था? देखिए परीक्षाओं में ज़्यादा पूछता है कि चंद्रगुप्त मौर्य में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था। तो इसका जो राइट आंसर है इसका ऑप्शन देख लीजिए। कौटिल्य, सेल्यूकस निकेटर, मेगास्थनीज, जस्टिस। इसका जो राइट आंसर नंबर 3 मेगास्थनीज। देखिए मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया था, जो यूनान का राजदूत था। चलिए इससे जो कुछ डिटेल आपको बता दें। सिकंदर की मृत्यु के पश्चात उसके पूर्वी प्रदेश का उत्तराधिकारी सेल्यूकस ने सिंधु नदी पार करके चंद्रगुप्त मौर्य से युद्ध किया। सेल्यूकस युद्ध में पराजित हुआ, फलस्वरूप दोनों में संधि हुई। सेल्यूकस ने मेगास्थनीज नामक अपना राजदूत चंद्रगुप्त के मौर्य के दरबार में भेजा। वह बहुत दिनों तक पाटलिपुत्र में रहा तथा भारत पर इसने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की। देखिए इसने ही इंडिका नामक पुस्तक की रचना की थी मेगास्थनीज ने। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? देखिए यह भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है कि अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी। इसका ऑप्शन देख लीजिए। घनानंद ने, कौटिल्य ने, बिंबिसार ने, पुष्यमित्र ने। तो इसका जो राइट आंसर है नंबर 2 कौटिल्य ने। क्या अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? कौटिल्य ने। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र की रचना की थी। अर्थशास्त्र में 15 अधिकरण तथा 180 प्रकरण है। इस ग्रंथ में श्लोकों की संख्या 6000 बताई गई है। यह राजन शासन पर लिखा गया कौटिल्य का महत्वपूर्ण ग्रंथ है। यह ग्रंथ चंद्रगुप्त मौर्य की शासन व्यवस्था के ज्ञान के लिए मूल्य सामग्रियों का भंडार है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सेल्यूकस निकेटर पराजित किया गया था। अब देखिए सेल्यूकस निकेटर किसके द्वारा पराजित किया गया था? तो इसका ऑप्शन देख लीजिए। अशोक द्वारा, चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा, बिंदुसार द्वारा, बृहदत्त द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर है वह नंबर 2 यानी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। देखिए सेल्यूकस निकेटर चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा पराजित किया गया था। सिकंदर की मृत्यु के पश्चात उसके पूर्वी प्रदेशों का उत्तराधिकारी सेल्यूकस बना। सिंधु नदी पार करके बाद सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त से युद्ध किया। इस युद्ध में सेल्यूकस पराजित हो गया। फलस्वरूप चंद्रगुप्त तथा सेल्यूकस के बीच संधि हो गई। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? देखिए इसमें से किस
विदेशी यात्री ने भारत का सबसे पहले दौरा किया था? तो इसका ऑप्शन देख लीजिए, हेनसांग, मेगास्थनीज, इत्सिंग, फायान। इसका जो राइट आंसर है वो नंबर 2 मेगास्थनीज। मेगास्थनीज भारत का सबसे पहले दौरा किया। चंद्रगुप्त तथा सेल्यूकस के बीच एक संधि हुई जिसमें सेल्यूकस ने मेगास्थनीज नामक एक राजदूत चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा। वह बहुत दिनों तक पाटलिपुत्र में रहा और तथा भारत पर उसने इनका नामक पुस्तक की रचना की। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसके द्वारा तृतीय बौद्ध परिषद को संरक्षण प्रदान किया गया था? इसका ऑप्शन देख लीजिए, कनिष्क द्वारा, अशोक द्वारा, महाकश्यप उपाली द्वारा, सवाकर्णी द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर है वह नंबर 2 अशोक के द्वारा। क्योंकि किसके द्वारा तृतीय बौद्ध परिषद का संरक्षण प्रदान किया गया था? अशोक के द्वारा। तृतीय बौद्ध संगति अशोक के काल में पाटलिपुत्र में बुलाई गई। इसकी अध्यक्षता मेघलीपुत्र तीसरे ने किया। मेघालीपुत्र तीसरे ने कथा वस्तु नामक ग्रंथ का संकलन किया जो अभिधम्म पिटक के अंतर्गत आता है। इस समिति ने बुद्ध की शिक्षाओं का विभाजन नए सिरे से किया तथा उसमें अभिधम्म पिटक नामक तीसरा पिटक जोड़ दिया। चलिए, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें। हमारे वीडियो के माध्यम से आपको कोई परेशानी हो तो अभी कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें तथा ये किसी से कहीं भी शेयर कर सकते हैं, किसी भी सोशल मीडिया हैंडल पर। यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।